ये हमने किचन की फिटिंग करी है, आपको हमने दिखाई थी फिटिंग की। इसमें ताज़ा, टैंक, गरम तीनों पानी है। अब आपको हम बाथरूम दिखाते हैं। ये है हमारा बाथरूम, ये है 1 पीस सीट, ये है हमारा तीनों पानी, ये है वॉश बेसन। और भी वीडियो हम दिखाएंगे आपको, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।